વિરામ બાદ આપનું સ્વાગત છે। આઝાદી કા અમૃત મહોત્સવ અંતર્ગત યોજાઈ રહેલા જનહિતલક્ષી કાર્યક્રમોની શ્રૃંખલામાં ગોધરા ખાતે ગ્રાહક સંપર્ક પહેલ અને મેગા ક્રેડિટ આઉટરીચ કાર્યક્રમનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું। આ કાર્યક્રમમાં 18 બેંકની વિવિધ શાખાઓના માધ્યમથી 1800થી વધુ લાભાર્થીઓને 130 કરોડથી વધુની રકમનું લોનનું વિતરણ કરવામાં આવ્યું હતું। કાર્યક્રમમાં જિલ્લાની વિવિધ અગ્રણી બેંક અધિકારીઓ અને લાભાર્થીઓ ઉપસ્થિત રહ્યા હતા। आज બેંકનો પ્રોગ્રામ હતો એની અંદર અમને મહિલા ઉત્કૃષ્ટ યોજનાની અંદર અમને 10 બહેનોને પોતાના પગ ઉપર સરભર થવા માટે 1 લાખ રૂપિયાનો બરોડા ગુજરાતી ગ્રામીણ બેંક તરફથી લોન ચૂકવેલી છે અને એની અંદર અમારા ગ્રામીણોનો અમારા પરિવારનો સારો એવો વિકાસ થાય એટલા માટે બરોડા ગુજરાત ग्रामीण बैंक से लोन મળેલી છે। आज ये जो क्रेडिट आउटरीच प्रोग्राम है, अगर आप देखें तो इसका उद्देश्य केवल ये है कि हम एक ज़माना ऐसा था जब लोग बैंक के पास आते थे, अब बैंक खुद चल कर आ रही है अपने ग्राहकों के पास। और ये जो आउटरीच प्रोग्राम है ये केवल हम टियर 2 टियर 3 सिटीज़ में करते हैं, ऐसे ज़िलों में करते हैं। ये मुंबई और बड़े शहरों में नहीं होता है, ये हमेशा छोटे शहरों में होता है जहाँ पे लोग थोड़ा संशय बोध करते हैं, पता नहीं हमें लोन मिले ना मिले, जो ऋण लेने में थोड़ा हिचकते हैं, वहाँ हम चाहते हैं उनको लाभान्वित करें। पानी समग्र देश में पहोंचाडવું घर घर सुधी नळथी ते खूब ज एक मोटो टास्क है, परंतु भारतना विकास माटे मोटो संघर्ष मुद्दो रह्यो। आखिर कई रीते आपणे देशना विकासने झड़पथी आगळ वधारी शकीए छीए। पब्लिक हेल्थ एंजीनियरिंग स्पेशलिस्ट इंद्र चक्रवर्तीए आ मुद्दा पर चर्चा करी। I am Dr. Indira Chakravarti. I have been working in the area of public health for several years. I am extremely happy to be a part of this Mission Pani because this indicates how important water is in public health. I've looked into a lot of health issues, nutritional issues, gender issues, disability issues. I found the basic problem in most of the cases is water and sanitation. Women usually use maximum amount of water, so if there's not enough water available, women have to get the water from very far away distances. And what happens when a lady or a young girl has to get water from a far away distance, it affects the gender stability. If you have more water, hygiene improves, infection will reduce, disease will come down, and all this, as we know, the disability's main cause is disease. So if you look into one single factor of water accessibility, it has such a multiple functions, starting from gender, disability, infection, hygiene, drudgery. In one go, if you can make water more accessible, you can touch upon so many issues. What are the inclusive factors? Just 2. Awareness of people, about all these. Secondly, along with that, you can just not aware people, you have to give them the infrastructure and support. You can just not tell them use enough water. You have to see that they get enough water. So therefore, infrastructure to provide water has to be provided, and along with that, awareness on how to use, how to save, how to minimize, how to have maximum benefit of whatever you get has to be brought into the knowledge of people. જ્યારે આપણામાંથી જ મોટાભાગના લોકો લોકડાઉન દરમિયાન ઘરની બહાર નીકળતા પણ ડરતા હતા, ત્યારે એ જ સમયે કેટલાક લોકોએ બીજા લોકોના જીવ બચાવવા પોતાનો જીવ જોખમમાં મૂક્યો હતો। મહારાષ્ટ્રના નાસિક જિલ્લામાં રહેતા અનિલ શેલખે આવા જ કેટલાક લોકોમાંના એક છે। નેટવર્ક 18 અને ફેડરલ બેંકનું રસીકરણ અંગે જાગૃતિ અભિયાન સંજીવની આ શોર્ટ ઓફ લાઈફ તમારા માટે એક એવા માણસની જ વાત લઈને આવ્યું છે જે તેના જુસ્સાને કારણે આપણા સંજીવની ચેમ્પિયન છે। भाभी जो लोग हाथ पे काम करते हैं, मोल मजूरी करके, उनके घर में 5-5, 6-6 आदमी रहते थे, लेकिन कोरोना पीरियड में उनका सब लॉकडाउन होने की वजह से वो घर पे बैठने लगे, तो खाना पीना उनका मुश्किल हो गया। जब गांव का हालत देखा मैंने, तो फिर मेरे को ऐसा लगा कि गांव में अभी बीमारी तो बहुत बड़ी, कोई किसके पास जा नहीं रहा है, तो फिर मेरे को कुछ तो करना पड़ेगा, निकलना पड़ेगा। मैं सुबह निकल के उनके लिए जो भी फ़ोन आता था उनके पास जाता था, उनको जो ज़रूरत है मेरे हिसाब से मैं उतना करता था। मेरे घर पे गेहूँ पिकता था, तो मेरे घर वाले उसमें 2-2, 3-3 किलो का पैकेज बना के देते थे लोगों के लिए। तो उसमें गेहूँ, चावल, थोड़ा सा मसाला, नमक डाल के हम लोग जिनको ज़रूरत है उनके पास लेके जाते थे, उनको देते थे।
मेरे पिताजी को डायबिटीज़ है, शुगर है, तो फिर वो उस हिसाब से पहले वो बोलते थे, बच्चे को भी मेरे पास नहीं आने देते थे। मेरे लिए एक जगह उन्होंने दी थी, उधर ही मैं बैठता था, मेरे हिसाब से उधर ही मेरा खाना मेरा उधर ही सब होता था, फिर मेरे काम के लिए निकल पड़ता। तो अगर कोई पेशेंट बीमार हुआ है तो उसको कौन सी ट्रीटमेंट देना चाहिए, मेरे को थोड़ा सा समझाते थे, ऐसा नहीं ऐसा करने का हिसाब से मैं पेशेंट को एडमिट करता था। पहले 50 से ज़्यादा वैक्सीनेशन नहीं होता था, तो संजीवनी यूनिट के जो लोग हैं वो बार बार लोगों के पास जाते थे, और बाद में धीरे धीरे उनको मालूम हुआ कि वैक्सीन ज़रूरी है, तो लोग भीड़ों के साथ, मतलब जहाँ 25 होती थी वहाँ 200 वैक्सीन होने लगे। लोकांची खूप खूप मदत केली, लोकांना काढे पोचवले, लोकांची सेवा केली, लोकांना दवाखान्यापर्यंत पोचवलं, सर्व काम करायचे ते बाहेर जाऊन. आम्हाला भरपूर काळजी वाटायची त्यांची. हा आम्हाला भीती वाटायची, भाऊ नको जाऊ, अरे तो असं काय करतो, दिवसभर जेवण नाही, खावण नाही, आंघोळ केली का चालला, आंघोळ केली का चालला, चहा देतोय. जिनके पास काम करने की क्षमता है तो उन्होंने दूसरे के लिए काम करना चाहिए।